हर महादेव दोस्तों, आप सभी का स्वागत है फिर से मेरे यूट्यूब चैनल पर। और आज मैं आपको गाड़ी का टायर चेंज कैसे करते हैं उसके बारे में बताने वाला हूं। उसमें क्या क्या इक्विपमेंट लगेंगे और क्या बेसिक टिप है वो सब मैं आपको इस वीडियो में जानकारी दूंगा। तो कृपया इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। टायर चेंज करना एक बेसिक स्किल है जो हर ड्राइवर को आनी चाहिए। आज मैं आपको इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप उस चीज़ के बारे में बताऊंगा। तो चलिए दोस्तों, अब देखते हैं कि उसमें क्या क्या इक्विपमेंट लगते हैं। तो मेनली आपको 4 इक्विपमेंट्स की ज़रूरत पड़ने वाली है। फर्स्ट आता है आपका स्पैनर, जिसको हिंदी में बोलते हैं पाना। दूसरा आपका आता है जो जैक को स्क्रॉल करके घुमाती है, रोड व्हील। तीसरा आता है आपका जैक, जो कि गाड़ी को उठाने का काम करता है दोस्तों। चौथा नंबर आपका स्टेपनी टायर। आपकी गाड़ी में एक स्टेपनी टायर ज़रूर हो। कभी भी आप गाड़ी चला रहे हैं, ड्राइविंग कर रहे हैं, उसमें आपको मेनली जरूरत पड़ने वाली है एक टायर की। कभी भी टायर पंचर हो सकता है, तो एक टायर गाड़ी में ज़रूर हो, एक्स्ट्रा रखा हुआ है। तो इक्विपमेंट्स आपने देख लिए हैं, तो चलिए अब जानते हैं कि आप गाड़ी को टायर चेंज कैसे करेंगे।